हमने दौड़ा खड़े करो जो 4 बजे आई कल 4 ट्रेन कट के कल भी रुकी थी ट्रेन रुकी तो थी कल 30-40 दिन हो गए। आज के जमा हेलो कनियर के अंदर ट्रेन का आकर के ट्रेन खड़ा के जाता रेल जमा हो रहा है जल्द उठ के सारे बाहर निकल के बता रेल को रूट से चलाना है तो ये इस तारीख का देखो यार हेलो हाँ भाई हाँ उन पे कब ला दिए कल देखो अगर रास्ता बाहर होना है बैठ चार्ज को होगी या तो एक दिन चलाओ नचती हेलो एक अरे जो होगा एक दिन लेकर चलाओ ना कल देख दो ये तो लंबी लाइन है भाई को नहीं समझ रहा गाड़ी लंबी बहुत है।